दुनिया के 3 सबसे बुद्धिमान जानवर। नंबर 1 पर है डॉल्फिन। ये पानी में रहने वाला सबसे बुद्धिमान जीव है। डॉल्फिन अगर किसी चीज को देख लेता है तो वो अपनी जिंदगी भर नहीं भूलता। डॉल्फिन को आप वाटर स्पोर्ट्स में भी काम करते हुए देखा होगा, जो कि और कोई मछली नहीं कर सकती। नंबर 2 पे है द ग्रेट एप। जमीन पर रहने वाला महान ब्रह्मांड को सबसे बुद्धिमान जीव माना जाता है। इनको इंसान अपनी पूर्वज भी मानते हैं, साथ में इनकी हरकत भी इंसानों की तरह मिलती जुलती है। नंबर 3 पे है क्रोबर्ड। कौवा बहुत ही बुद्धिमान होते हैं, जैसे कि आप इस वीडियो में देख सकते हो। कौवा किसी भी मुश्किल को हल कर सकते हैं।